हमें कुछ जी पेन कर देते हैं जी। सर तशरीफ रखें जी। नाउ वी टेक अप द प्रोविंशियल असेंबली ऑफ द पंजाब लॉज अमेंडमेंट बिल 2024। मिस्टर समीला खान मे मूव द मोशन फॉर लीव ऑफ द असेंबली। सर आपकी पेन कर देते हैं। कौन सी है आपकी? इनकी कौन सी सर पेंडिड है ना? मिनिस्टर जी नहीं है पेंडिड, ऑलरेडी पहले ही पेंड की हुई है। नहीं है ये आपके एजेंडा मोशन। चलो नेक्स्ट टाइम ले आते हैं मियां साहब, आप बेफिक्र हो जाए। मियां साहब नेक्स्ट टाइम ले आते हैं ना? नहीं मैं कह रहा हूं कि नेक्स्ट सेशन में हम उसको ले आते हैं, टेकअप कर लेते हैं उसको। आप तशरीफ रखें मियां साहब जी। नो क्रॉस टॉक जी, नो क्रॉस टॉक प्लीज। तशरीफ रखें जी, तशरीफ रखें। मियां इजाज़ शफी साहब तशरीफ रखें, नेक्स्ट सेशन में ले आएंगे इसको। आप तशरीफ रखें मियां साहब, आपको पूरा मौका दिया जाएगा। आप ये देखें इस तरह ना करें मियां साहब, आप प्लीज आप हाउस के डेकोरम का जो है ना ध्यान रखें, इस तरह ना करें प्लीज। तशरीफ रखें आप सर, आप तशरीफ रखें ना मियां साहब, आप तशरीफ रखें। जनाब स्पीकर अगर इजाजत हो तो इंट्रोड्यूस करा जी। समीउल्ला खान साहब। सर आई मूव दैट लीव बी ग्रांटेड टू इंट्रोड्यूस द प्रोविंशियल असेंबली ऑफ द पंजाब लॉज अमेंडमेंट बिल 2024। द मोशन मूव इज दैट लीव बी ग्रांटेड टू इंट्रोड्यूस द प्रोविंशियल असेंबली ऑफ द पंजाब लॉज अमेंडमेंट बिल 2024। The motion moved and the question is that leave be granted to introduce the Provincial Assembly of the Punjab Laws Amendment Bill 2024. Those in favour say aye. Those against say no. I think I have it. The motion is carried and leave is granted. Mr. Samila Khan may introduce the bill. The Provincial Assembly of the Punjab Laws Amendment Bill 2024 has been introduced. Sir, I introduce the Provincial Assembly of the Punjab Laws Amendment Bill 2024. The Provincial Assembly of the Punjab Laws Amendment Bill 2024 has been introduced. Sir, करने देना, अब business चल रहा है, आप please करने दें sir. Sir, हो गया ना? Sir, होगी sir, division भी होगी है sir. Mr. Samila Khan may move his motion for suspension of rules. I move that the requirements of rules 93, 94 and 95 and all other relevant rules of procedure of the Provincial Assembly of the Punjab 1997 may be dispensed with under rule 234 of the said rules for immediate consideration of the Provincial Assembly of the Punjab Laws Amendment Bill 2024. The motion move is that the requirement of rules 93, 94 and 95 and all over relevant rules of the rules of procedure of Provincial Assembly of the Punjab 1997 may be dispensed with under rule 234 of the said rules for immediate consideration of the Provincial Assembly of the Punjab Laws Amendment Bill 2024. Now the question is that motion for suspension of rules be carried. Those in favour say aye. Those against say no. I think I have it. The motion is carried. Mr. Samila Khan may move the motion for consideration of the bill. Sir, I move that the Provincial Assembly of the Punjab Laws Amendment Bill 2024 be taken into consideration at once. The motion moved is that the Provincial Assembly of the Punjab Laws Amendment Bill 2024 be taken into consideration at once. Since there is no amendment in it, the question is that the bill be taken into consideration at once. Those in favour say aye. Those against say no. I think ayes have it. The motion is carried. Now we take up the bill clause by clause.
Now clauses 2 and 3 of the bill are under consideration. Since there is no amendment in these clauses, the question is that clause 2 and 3 of the bill do stand part of the bill. Those in favor say aye. Those against say no. I think ayes have it. Clause 2 and 3 do stand part of the bill. Now clause 1, preamble and long title of the bill are under consideration. Since there is no amendment in them, the question is that clause 1, preamble and long title of the bill do stand part of the bill. Those in favor say aye. Those against say no. I think ayes have it. Clause 1, preamble and long title do stand part of the bill. Mr. Samiullah Khan may move the motion for passage of the bill. Sir, I move that the Provincial Assembly of the Punjab Laws Amendment Bill 2024 be passed. The motion move is that the Provincial Assembly of the Punjab Laws Amendment Bill 2024 be passed. Now the question is that the Provincial Assembly of the Punjab Laws Amendment Bill 2024 be passed. Those in favour say aye. Those against say no. I think ayes have it. The bill is passed. Rana sahab, tashreef rakhein, please. Now we take up the motion under Rule 244A of the Rules of Procedure of the Provincial Assembly of the Punjab, 1997. Mr. Samiullah Khan may move the motion for leave of the Assembly. I move that leave be granted to move the proposed amendments in the Rule of Procedure of the Punjab Assembly of the Punjab, 1997. The motion move is that leave be granted to move the proposed amendment in the Rules of Procedure of the Provincial Assembly of the Punjab, 1997. Now the question is that leave be granted to move the proposed amendments. Those in favour say aye. Those against say no. I think ayes have it. The motion is carried and leave is granted. Mr. Samiullah Khan may move the motion for consideration of the proposed amendments. Sir, I move that the proposed amendments in the Rules of Procedure of the Provincial Assembly of the Punjab 1997 be taken into consideration at once. The motion move is that the proposed amendment in the Rules of Procedure of the Provincial Assembly of the Punjab 1997 be taken into consideration at once. Now the question is that the proposed amendment be taken into consideration at once. Those in favour say aye. Those against say no. I think ayes have it. The motion is carried. Now the proposed amendment as detailed in the annexure are under consideration. Since there is no amendment in them, the question is that the proposed amendment do stand part of the Rules of Procedure of the Provincial Assembly of the Punjab 1997. Those in favour say aye. Those against say no. I think ayes have it. The proposed amendment do stand part of the Rules of Procedure of the Provincial Assembly of the Punjab 1997. Mr. Samiullah Khan may move the motion for passage of the proposed amendments. Sir, I move that the proposed amendments in the Rules of Procedure of the Provincial Assembly of the Punjab 1997 be passed. The move is that the proposed amendment be passed. The motion moved and the question is that the proposed amendment in the Rules of Procedure of the Provincial Assembly of the Punjab 1997 be passed. Those in favour say aye. Those against say no. I think ayes have it. The proposed amendment are passed. Rana sahab, aapko pura mauka diya jayega. Aap dil khol ke baat karein. Tashreef rakhein zara. آگر صاحب نو کراس ٹاک جی اب ہم مفاد عامہ سے متعلق قرارداد لیتے ہیں پہلی قرارداد ہے محترمہ سارا احمد کی
وہ اسے پیش کریں گی محترمہ سارا احمد disposed of you. جی دوسری قرارداد ہے جی محترمہ موتیا بیگم صاحبہ کی جی محترمہ پیش کریں گی بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ڈپٹی اسپیکر صاحب میں اپنے پاک وطن کی طرف سے ایک قرارداد پیش کرنا چاہتی ہوں بلکہ آپ کی توجہ چاہتی ہوں کہ ہمارے پاک وطن میں 30,000 آبادی ہے 30,000 لوگوں کی آبادی ہے وہاں پہ یونیورسٹی نہیں ہے آپ پڑھیں نا آپ پلیز اپنی قرارداد پیش کریں یہاں پر جی میں پاک وطن لایا جائے جس میں سائنس ٹیکنالوجی کی تعلیم ہمارے بچوں کو تعلیم کی توجہ دلائی جائے تاکہ طالب علم طالبات وہاں کے روزگار حاصل کر سکے محترمہ آپ کی جو قرارداد ہے نا وہ پڑھیں آپ پلیز یہی پڑھی جی اس عوام کی رائے سے پاک وطن بابا فرید یونیورسٹی کا قیام عمل میں لایا جائے جس میں سائنس ٹیکنالوجی کی تعلیم اور عرضی تقاضوں کے مطابق تعلیم کی توجہ بندوبست کیا جائے تاکہ عوام العناصر طالبہ تعلیم حاصل کر سکے جی یہ قرارداد پیش کی گئی ہے کہ اس عوام کی رائے ہے کہ پاک پتن میں بابا فرید یونیورسٹی کا قیام عمل میں لایا جائے جس میں سائنس اور ٹیکنالوجی کی تعلیم اور دیگر عصری تقاضوں کے مطابق تعلیم کا بندوبست کیا جائے تاکہ فارغ التحصیل طلبہ و طلبات کے لیے روزگار کا حصول آسان ہو اس پہ ہم ووٹنگ کراتے ہیں جو اس قرارداد کے حق میں ہیں وہ ہاں کہیں اور جو اس کے خلاف ہیں وہ نہ کہیں میرے خیال میں فیصلہ ہاں والوں کے حق میں ہے تو یہ قرارداد منظور کی جاتی ہے جی اب ایک اور قرارداد ہے جی محترمہ زرناب شیر صاحبہ کی اس سے عوام کی رائے ہے کہ ضلع منڈی بہاؤدین کے گاؤں ڈوک نواں لوک میں عطیہ کی گئی اراضی پر جلد از جلد دانش سکول سسٹم کے تحت سکول تعمیر کرنے کے لیے اقدامات کیے جائیں تاکہ وہاں کے مستحق بچوں کو تعلیم کے زیور سے راستہ کیا جائے اقدامات کیا جائیں تاکہ وہاں کے مستحق بچوں کو تعلیم کے زیور سے آراستہ کیا جائے جی آپ کی بات کرنا چاہتی ہیں محترمہ جناب اسپیکر وہاں کے لوگوں نے جو زمین ہے وہ عطیہ کی ہے 85 ایکڑ جو 2015 سے 2016 کے درمیان اس دانش سکول کو انہوں نے عطیہ کر دی ہوئی ہے جو ان کے نام ہو چکی ہے آلریڈی جو اس قرارداد کے حق میں ہیں وہ ہاں کہیں اور جو اس کے خلاف ہیں وہ نہ کہیں میرے خیال میں فیصلہ ہاں والوں کے حق میں ہے اور یہ قرارداد منظور کی جاتی ہے جی اب ہم جنرل ڈسکشن پہ بات کرتے ہیں اس کے جی منسٹر فار پارلیمنٹری افیئرز میاں مشتبہ شجاع رحمان صاحب جناب اسپیکر جنرل ڈسکشن میں آج ہمارا جو ایجنڈا ہے اس میں ویڈ پروکیورمنٹ اور لا اینڈ آرڈر پہ معزز ممبران جو ہیں وہ جنرل ڈسکشن میں حصہ لیں گے اس میں ممبرز کا بہت زیادہ کنسرن تھا ویڈ پروکیورمنٹ کے حوالے سے تو آنریبل ہمارے منسٹر فوڈ یہاں پہ تشریف فرما ہے میں ان سے کہوں گا کہ وہ ڈسکشن کا آغاز کریں
جناب اسپیکر آپ کی اجازت سے سر میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آج ہاؤس میں جو بہت امپورٹنٹ ایشو ہے ویٹ پروکیورمنٹ کے حوالے سے وہاں پہ جنرل ڈسکشن کا یہاں پہ آغاز ہونے جا رہا ہے. اس سے پہلے کہ میں اپنے آنریبل جو ممبران ہیں ان کی تجاویز سنوں اور اس پہ پوری کوشش کروں کہ جو تجاویز قابل عمل ہیں ان پہ ڈپارٹمنٹ کو فون کروں کہ جی وہ ان کی پالیسی کو ٹو کرے. اس سے پہلے میں ضرور بتانا چاہوں گا کہ بہت ہیونٹ کرایا ہے کہ جی شاید فوڈ ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ پروکیورمنٹ کرنے نہیں جا رہا اور مارکیٹ جو ہے وہ کریش ہو گئی اور جو ہے گندم جو ہے وہ کسان کی وہ سارے سال بھر کی جو محنت ہے وہ شاید رائے گا جائے گی. تو ایسا ہرگز نہیں ہے. میں ابھی اس میٹنگ پہ آنے سے پہلے مجھے پتا چلا ہمارے آنریبل جو منسٹر ہیں وہ مجھے بار بار فون کرتے تھے تو ہم جو بینکنگ ارینجمنٹس ہیں ان میں مصروف تھے. میرا سیکرٹری میں میرے ڈائریکٹر اور پورے ڈپارٹمنٹ اور فائنانس ڈپارٹمنٹ ہم اوپن بڈنگ آج تھی اس میں جو بینک سے جو لون ارینج کرنے ہیں ان کے ارینجمنٹس میں تھے. 17 کے قریب بینکس نے پارٹیسپیٹ کیا ہے اور اس سے ڈسکشن کے بعد دوبارہ سے اس سلسلہ وہیں سے سٹارٹ کریں گے. ہم جو 17 بینکرز ہیں ان کو ہولڈ پہ ڈال کے آئے کہ ہمیں پتہ ہے کہ اس ہاؤس میں آنا اس سے زیادہ کہیں زیادہ امپورٹنٹ ہے. یہ جو ارینجمنٹس ہیں اس کے حوالے سے بھی جیسے جیسے جو جو سوال آئے گا میں کوشش کروں گا کہ اس کو جب میں وائنڈ اپ کروں تو میں ان تمام سوالوں کے جواب آپ کے تھرو جو ہے اپنے آنریبل ممبران کے گوش گزار کر دوں. اس میں میری گزارش ہوئے گی کہ چیئر اجازت دے کہ یہ ڈسکشن اوپن ہوئے تاکہ میں ان کی جو آرا آنی ہے جو ان کی ریزرویشنز ہیں ان کو نوٹ کروں اور ایک ہی دفعہ میں تمام جب وائنڈ اپ کروں گا تو میں تمام سوالوں کو ایڈریس کر لوں گا. ابھی اگر میں اس پہ بتاؤں گا تو ایک ایک پوائنٹ پہ انٹرفیئرنس ہوگی. تھوڑا سا یار مائک آن کریں بیٹا. پالیسی اس طرح ہے کہ ہمارے جو سینٹرز جو بنتے تھے سب کو پتا ہے. یہ مجھے نہیں میرے سے زیادہ جو ہمارے دونوں طرف کے جو لوگ بیٹھے ہوئے جن کا رورل بیک گراؤنڈ ہے ان کو پتا ہے کہ جو ہمارے پاس یہ جو گندم کے جو اسٹورز ہیں وہ اس وقت تک فل ہیں اور یہ تاریخ میں اس طرح کم ہوا ہے کہ ہم 23 لاکھ میٹرک ٹن کی کیری فارورڈ کے ساتھ ہم بائنگ کرنے جا رہے ہیں. اور یہ بھی میں بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارے جو بینکرز آئے ہوئے تھے وہ تو چاہتے ہیں کہ جی ہم جتنی بھی پروکیورمنٹ کر سکتے ہیں کر لیں. وہ تو کہیں گے جی کہ 40 لاکھ کیا ہوتی ہے 80 لاکھ کر لیں کیونکہ تقریباً 6 ارب روپے کے قریب 6 ارب ایک اماؤنٹ ہے اس کے قریب مہینہ ہم ان کو انٹرسٹ دے رہے ہیں. تو وہ تو بالکل ولنگ ہے. ان کے ساتھ تو میری صبح 11 بجے سے ہماری میٹنگ آن تھی. تو ابھی میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ سیدھا وہیں سے میں بھاگا ہاؤس میں آ رہا ہوں. تو ہمارے ارینجمنٹس ہم نے اسٹینڈ بائی رکھے ہوئے ہیں اور یہ بھی ہمیں ذہن میں رکھنا ہے اپنی ریکمینڈیشن دینے سے پہلے کہ 23 لاکھ میٹرک ٹن کیری فارورڈ کے ساتھ ہم جا رہے ہیں. تو اس کے ساتھ ہی ساتھ یہ بھی میں ضرور عرض کروں گا کہ جو گورنمنٹ نے یہ بھی سوچا ہے کہ اتنا بڑا مارک اپ دینا اور پنجاب فوڈ ڈپارٹمنٹ پہلے تقریباً 250 ارب کے قریب جو اس کے جو ڈیٹ تھے ان کو ریٹائر کر چکا ہے. تو سبھی جانتے ہیں ہمیں پاکستانی بن کے سوچنا ہے کہ اتنے بڑے ڈیٹ کو ریٹائر کرنا یہ پنجاب کے لوگوں کا یہ جو ٹیکس کا جو پیسہ ہے یہ کوئی اتنا آسان کام نہیں ہے. ہم قطعی نہیں چاہتے کہ ہم صرف ایک ضد میں یا ایک ریس میں ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کے چکر میں کہ ہم کہیں کہ نہیں جی ٹھیک ہے جی ہم نے وہ ان اینڈڈ جو ہے نا پروکیورمنٹ کرنی ہے. تو اس کے بعد پنجاب فوڈ ڈپارٹمنٹ کے پہلی حالت میں نے آپ کو بتا دی ہے کہ اربوں روپے لون کے نیچے ہے اور دوبارہ سے جس طرح پاکستان سٹیل مل کا جو حال ہوا اس پنجاب میں بھی اسی طرح کی نئی سٹیل مل ہے ہم ان کو اسٹیبلش کر لیں. ہمیں ریئلسٹک ہو کے لوگوں کے ایشوز کو بھی ایڈریس کرنا ہے اور جو عید سے پہلے جو ہمیں ایک چل رہی تھی ہمت چل رہی تھی کہ شاید گورنمنٹ اس بزنس سے بھاگ رہی ہے تو وہ ہم نے آج سے تین دن پہلے جو اپلیکیشن جو ہے جو ایپ کے ذریعے ہم نے لینی شروع کر دی ہے اور آج ابھی یہاں پہ آنے سے پہلے تک جو مجھے فکر پتا ہے وہ تقریباً 3,61,000 اپلیکیشن ہمارے سسٹم میں آ چکی ہیں اور 22 تاریخ سے ہم کوشش کریں گے کہ ہم اس کی جو بائنگ ہے وہ سٹارٹ کر دیں. یہ اس میں ہمارے 393 کے قریب مطلب کہ 400 کے قریب ہمارے سینٹرز ہیں جو 9 سے 5 بجے تک وہاں پہ لوگوں کو کوشش کریں گے کہ سروس دیں.
मॉइस्चर का भी पता है। फिर एक और बात भी मैंने टेलीविजन पे सुनी कि जी जनाब वो जो प्राइसेस है वो गवर्नमेंट ने जो सपोर्ट प्राइस अनाउंस की है वो 3900 है कि 3900 पर 40 केजी है। तो जनाब वो तो प्राइस तो आ गई है जी 3300 पे आ गई है, 3200 पे आ गई है, इस तरह की बातें भी मुझे सुनने को मिली। जब उसकी इंक्वायरी की तो मॉइस्चर उसका, इस वक्त आपको पता है रेनी सीजन है, तो 18 से 20% मॉइस्चर, मैंने खुद वो जो मॉइस्चर मीटर होता है उसको खुद मैंने देखा कि 18%, 19%, 20%। तो जब आप 20% मॉइस्चर के साथ बेचने जाएंगे जो उसको हमने 10% के साथ लेना है, तो वो ऑब्वियस ही बात है वो 3-4 साल का काम तो उसकी प्राइस होगी। इसलिए अभी क्योंकि वेदर चेंज है, वेदर चेंज है उसकी वजह से प्रोक्योरमेंट है वो आमतौर पे मुझे, मैंने कुछ 6 प्रोक्योरमेंट किए हैं तो मुझे पता है कि इसका जो सीजन है ये अप्रैल के स्टार्ट में स्टार्ट होता है, यानी कि उसमें जो वीट है वो आना शुरू हो जाती है और वो 10% मॉइस्चर के साथ आती है। क्योंकि अब वेदर थोड़ी चेंज आ गई है तो आज अब जब हम खड़े हैं तो मिड ऑफ अप्रैल में है और अभी तक रेनी सीजन है और अभी तक गंदम जो है वो सेंटर्स की तरफ उसने रुख नहीं किया क्योंकि उसमें मॉइस्चर है अभी, तो वो जो रिक्वायर्ड फूड डिपार्टमेंट का रिक्वायर्ड मॉइस्चर है अभी उस पर मेरा नहीं ख्याल कि कोई गंदम जो है अभी अवेलेबल होगी। दूसरी से मैंने गुजारिश करनी है कि इसके जो अरेंजमेंट्स हैं हम टोल फ्री जो है हमने नंबर्स भी इंट्रोड्यूस करवाए हैं और इसमें तमाम जो हमारी डिस्ट्रिक्ट जो इंतजामिया है उनको हमने अलर्ट पर डाला हुआ है कि हर सूरत में हमें किसान की जो फसल है उसको खुदा ना खास्ता डैमेज नहीं होने देना। उसके बाद भी हमारे पास प्लान्स मौजूद हैं कि अगर हम खुदा ना खास्ता एक कैपेसिटी तक तो हम प्रोक्योरमेंट करेंगे। मैं अभी मेरे से जो सबसे बड़ा सवाल होएगा मैं उसको पहले एड्रेस कर देता हूँ कि मैं किसी सूरत में आपको वो इस पोजिशन में नहीं हूँ कि आज उसकी मैं फिगर दे दूँ। ये जब कल हमारी एप्लीकेशन जो ऐप जिसके जरिए मैंने आपको कहा कि 3,61,62,000 के करीब हमारे पास एप्लीकेशन जो है ना वो हमारे सिस्टम में आ चुकी है, जब ये पूरा फाइनल हो जाएगा उसके बाद जो कैबिनेट कमेटी ऑन वीट है जिसमें हमारे 4-5 ऑनरेबल मिनिस्टर्स हैं वो अपनी रिकमेंडेशन लेके सीएम के पास जाएंगे कि हमारे पास एप्लीकेशन इतनी आई है हमें अब अलाउ किया जाए कि हमने कितनी जो टारगेट अनाउंस करना है। ये हमारी सर पॉलिसी है। इसमें जो फील्ड में हमारे जो अरेंजमेंट्स हैं वो भी इन प्लेस है, हमारे जो कमिश्नर्स डीसीज हैं उनके साथ भी हमारी मीटिंग्स हो चुकी हैं, उनको भी सबको सेंसिटाइज कर दिया गया है। जो हमने अपना स्टाफ जो लगाना था फूड डिपार्टमेंट का जो स्टाफ है उसकी शोहरत से मैं भी वाकफ हूँ, आप भी वाकफ हैं, हाउस में बैठे हुए हमारे ऑनरेबल कोलीग्स भी वाकफ है कि बहुत बड़ी तादाद, मैं सारे नहीं कहता, स्वीपिंग स्टेटमेंट देना आज फैशन बन गया, मगर बहुत बड़ी तादाद जो है उन पर क्वेश्चन मार्क आता है। उसके लिए सर हमने जो स्पेशल ब्रांच और आईबी जो है उनकी मदद ली है कि उनको हमने दिया कि जी इन लोगों को हमने फील्ड में जो ऑफिसर पोस्ट पे या जो हमारे फील्ड ऑफिसर है उनके उसके तौर पे हमने उनको वहां पे डिप्लॉय करना है, हम वहां से वेट करवाएंगे। जो जो नाम हमें स्पेशल ब्रांच और जो दूसरे इदारे हैं वहां से वेट होके आएगा उनको पोस्टिंग देंगे, उसके अलावा हम किसी को पोस्टिंग नहीं देंगे। जिन सेंटर्स पे स्टॉक्स मौजूद हैं कोशिश करेंगे कि फील्ड स्टाफ वहां से रिमूव ना किया जाए। मुझे बहुत से दोस्तों ने हाउस में बैठे हुए बहुत से दोस्तों ने मुझे अप्रोच किया, बिल्कुल ऑब्वियस ही बात है कि वो नुमाइंदे हैं, उनको उनकी अपनी रिक्वायरमेंट होती है कि फलां बंदे को फलां पे पोस्टिंग दी जाए, जो अकोमोडेट हो सके उनको तो किया। जहां पे स्टॉक्स मौजूद थे पॉलिसी ये डिक्लेयर की कि स्टॉक की रिस्पॉन्सिबिलिटी जो बंदा पिछली प्रोक्योरमेंट में था उसकी है, उसको वहां से हमने शिफ्ट नहीं किया जो जिस डिवीजन या जिस डिस्ट्रिक्ट में जो ऑफिसर मौजूद था। तो ये सर हमारी साइड से है, मैं पूरा यकीन दिलाता हूं कि हमें हर सूरत में जो किसान की मेहनत है इसकी बिल्कुल तहफ़्फ़ुज़ करना है और किसी सूरत में भी उनको तनख्वाह नहीं छोड़ेंगे। हमारे जो 400 के करीब जो हमारी जो शॉप्स हैं, मैं शॉप्स का नाम जानबूझ के ले रहा हूँ, जो सेंटर्स हैं उन्होंने शॉप्स का काम करना, उनको भी हम अलर्ट पर रखेंगे। और एक नई चीज कि हम प्राइवेट सेक्टर को भी उनके साथ भी हम कनेक्शन में मौजूद है कि वो भी बाइंग करेंगे। लाइक यहाँ पे 400 के करीब सेंटर्स 393 सेंटर्स यहाँ पे प्रोक्योरमेंट करेंगे, वहां पे 1000 के करीब फ्लोर मिलर्स भी हैं जो प्राइवेट सेक्टर में एग्जिस्ट करते हैं। हमेशा हमें ये सुनने को मिलती है फूड डिपार्टमेंट की हैसियत से बात कर रहा हूँ कि जनाब वो गंदम जो है ना गली सड़ी गंदम है, इसको तो कीड़ा लगा हुआ है, इसकी क्वालिटी ठीक नहीं है। तो हमने ये भी इस दफा तय किया है कि जो 1100 जो फ्लोर मिलर्स हैं उनको भी
हम इंकरेज कर रहे हैं कि वो भी बाइंग करें, जो सीड कंपनीज हैं उनको भी हम इंकरेज कर रहे हैं कि वो भी बाइंग करें, और किसी किस्म की कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं लगाएंगे कि हम सूबे से इधर से उधर जानी है या किसी डिस्ट्रिक्ट से इधर से उधर जानी है, उसमें भी हमें ट्रांसपोर्टेशन की बात में भी हमें सहूलत मिलेगी, और वो भी जो जो बोझ है उसमें भी हम कोशिश करेंगे कि कमी आए। तो बाकी जो बैंक्स के अरेंजमेंट्स हैं, क्योंकि अभी फाइनल नहीं हुए वो, उसमें मैंने आपको बता दिया है कि उसमें जो भी अनफॉर्चुनेटली जो इंटरेस्ट रेट है वो कायबो रेट है, उसके साथ जो मिनिमम जो होगा, ओपन बिडिंग हुई है, 17 बैंक्स ने उसमें पार्टिसिपेट किया है, सारी चीजें हमने रिकॉर्ड पे लेके आए हैं, मैं खुद वहां पे मौजूद रहा हूँ बिडिंग में भी, और अभी उसको फाइनल करना है इस डिस्कशन के बाद। ये सर मेरी साइड से है, मैं अब गुजारिश करूंगा कि आप हाउस में डिबेट ओपन करें ताकि मैं जो हमारे मेंबरान हैं इनकी जो रिजर्वेशंस हैं, जो जिसमें मैं आखिरी बात ये कह के अपनी कंक्लूड करता हूँ बात को, बहुत सी मैंने रूमर सुनी है जिसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है, बट वो मार्केट में बड़ी तेजी के साथ वो चल रही है, तो उस पर हमने कोशिश की है कि डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की मदद से हम जो जो हमारे जो किसानों के जो नुमाइंदे हैं उनके साथ भी रबते में आए। मिनिस्टर एग्रीकल्चर यहाँ पे मौजूद नहीं है, वो भी इसी मामलात में ऑक्यूपाइड है, मैं खुद भी हमारी रात गए भी कल उनके साथ मीटिंग्स होती रही है, जो किसान नुमाइंदे हैं उनको भी हमने ऑन बोर्ड किया, और वो भी इसी कंफ्यूजन का शिकार है कि जी हमें शायद ये रूमर्स ये उड़ाई जा रही है कि शायद गवर्नमेंट इस बिजनेस से आउट हो रही है, तो कभी ऐसी बात नहीं है, हमारी एक ये पॉलिसी है कि हमने बहुत समझ के और उतनी प्रोक्योरमेंट में जाना है जिससे किसान भी हिट ना है, वो भी अपने जो दाने हैं सारी सारे साल की मेहनत उसके भी वो दाने की वो जो वक्त है उसकी जो जो कीमत है वो भी कायम रहे, और साथ ही साथ ये भी देखना कि एक एक दाना जो हम प्रोक्योर करेंगे उसके अगेंस्ट हमें अरबों रुपया, और उसकी अमाउंट मैं बता चुका हूँ कि ये उसकी अमाउंट कई सौ अरब में है, उसको भी मैं एग्जैक्ट यहाँ पर डिफाइन नहीं कर सकता, उसकी भी हमें देखना है कि पाकिस्तानी होकर सोचना है कि सिर्फ हमने एक यही पॉपुलर वेव के नाते यही नहीं करना कि ठीक है जी हम 60 लाख ले रहे हैं 70 लाख ले रहे हैं, बंपर क्रॉप है बिल्कुल मानते हैं अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है कि बंपर क्रॉप है, मगर हमें सारी चीजों को जेहन में रखना है कि इंटरनेशनल प्राइस क्या है, पाकिस्तान में हमने 3900 रुपीज जो है सपोर्ट प्राइस रखी है उसमें डिफरेंस क्या है, और उसके बाद हमें क्या कीमत देनी पड़ती है, सबसे बढ़ गई है क्या कीमत देनी पड़ती है, जब आज से 10 साल पहले मैं जनाब स्पीकर मैं जब मिनिस्टर था और मुझे पहली प्रोक्योरमेंट में निकलना पड़ा था तो उस वक्त इंटरेस्ट रेट गालबन 6 पॉइंट समथिंग था, और आज 3-4 टाइम आप कह सकते हैं, तो ये एक बहुत बड़ा एक जो है डिफरेंस है और बहुत बड़ी हिट है जिसने हम सबको हिला के रख दिया, कोई नहीं चाहता कि खुदा ना खास्ता हम जो अगर किसान को हमारी ज्यादा प्रोक्योरमेंट से फायदा हो रहा है तो हम उसमें उनको डेंट डालें, मगर हकायक को मद्देनजर रख के दोनों साइड को देख के एक एक दाना खरीदने से जो बोझ आता है कहीं वो काउंटर प्रोडक्टिव तो नहीं हो जाएगा, इन सारी चीजों को हमने बड़ा इसको डीपली जाके ऑब्जर्व किया, उसके बाद हम अपनी जो है सर्विस भी देंगे और इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि किसान जो छोटा किसान है उसके साथ खड़े हो और उसको किसी तरीके से भी उसका एहतसाल ना होने पाए। आपका शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया जी। जी अपोजिशन बेंच से मैं दावत दूंगा राणा आफ्ताब अहमद खान साहब को। जी राणा साहब सर देखिए ना आप, आपने अगर करिए तो मुझे नाम लिखना है, मैं आपको करा देते हैं, आप कर लीजिएगा अपने टाइम अभी भाई यार अपने टाइम पर कर लीजिएगा ना, तो शेयर रखे जनाब। शुक्रिया जनाब स्पीकर। नो क्रॉस टॉक जी प्लीज, ऑर्डर इन द हाउस प्लीज, ऑर्डर इन द हाउस प्लीज। जी राणा साहब सर आई नीड प्रॉपर हाउस इन ऑर्डर, क्योंकि मैंने वजीर महसूस की बड़ी बात गौर से सुनी है। शुक्रिया जनाब स्पीकर। वजीर खुराक ने जो बताया, काश के ये कुछ जिम्मेदार करते तो ये जिम्मेदार का डर समझते। आपका मुल्क जब बना पाकिस्तान, इसमें 65% लोगों का रोजगार जो था ज़राइत पर था, आपके पास सबसे ज्यादा इंडिया से बेहतर इरिगेशन सिस्टम था, आपकी जमीन फर्टाइल थी, सब कुछ था, मगर हमारे कुछ लोगों ने हमारी ये ग्रीन लैंड को
लैंड माफिया ने ब्राउन करना शुरू कर दिया। उसके बाद आप देखें, मैं वीट प्रोक्योरमेंट पे आता हूं। सबसे अहम चीज है कि अगर आप जिम्मेदार का इनपुट्स देखें, खाद यूरिया देख लें, डीएपी देख लें, पेस्टिसाइड्स देख लें, ट्रैक्टर देख लें, पानी का सिस्टम देख लें, तो हमारी देहाती जुबान में हम पानी को मलकियत कहते हैं, जमीन को मलकियत नहीं कहते हैं। हमारा ये दुख है कि जिम्मेदार एक कंपैरिजन करता है, अगर 22-23 और 23-24 की इनपुट्स का आप अंदाजा लगाएं, तो उसमें ये बड़ी, मैं जनाब स्पीकर, आप सेक्रेटरी साहब जी बैठ जाओ, दो मिनट मैं गल कर लेंगे, थोड़ा बिल पास करता सी जी। राणा साहब प्लीज कह रहे हो जनाब कि इस वक्त इनपुट्स करने के बाद आपने एक कंपैरिजन विद द प्रीवियस 3900, तो अब भी 3900 रख दिया है, मगर अफसोस की बात है कि उसकी जो कॉस्ट है वो जिम्मेदार को पूरी नहीं पड़ रही है। आप जब एक्सपोर्टर्स होते हैं तो आप कहते हैं हमने टेक्सटाइल इंडस्ट्री को बचाना है, इनको रिबेट दे दें, इनको रिफंड दे दें, इनको टैक्स रिलीफ दे दें। आपने कोई जिम्मेदार को कोई रिलीफ दिया है? कोई रिलीफ नहीं दिया आपने जिम्मेदार का। एक एक दाना, अगर आज जिम्मेदार इस वक्त गंदम की फसल आती है तो अगर आप नहीं खरीदते हैं तो जिम्मेदार कहां, यहां पर क्या होगा? वो अपना जो उसने बीज डाला है, फसल दी है, वो मकरूज हो जाएगा, वो नहीं कर सकेगा। आपका फर्ज है कि आप जो फसल है ये आपको हर सूरत हुकूमत पंजाब को ये खरीदनी चाहिए। अगर आपको ये नहीं पता था निगरान दौर में आपने ये गंदम क्यों इम्पोर्ट की और आपने सब स्टैंडर्ड इम्पोर्ट की और जिसका कोई आपके पास जवाब नहीं है। अब इस वक्त आपकी 50 मन औसत अगर आ रही है, औसत आ जाएगी आपके पास, अगर आप उसमें से मेरी मसा 100 एकड़ है उसमें आप 5 एकड़ ले लेंगे तो बाकी मैं कहां फेंकूंगा? फिर आप ये फ्लोर मिल्स वालों के पास जाऊंगा, फ्लोर मिल्स वाले सूजी मैदा सब कुछ बिका लेते हैं और आपको कह देते हैं। आपने बड़ा ये नारा मारा कि जी हम 16 रुपए की रोटी दे रहे हैं, मुझे बताएं कहां 16 रुपए की रोटी मिल रही है? वो रोटी तो आप अपने जानवरों को भी नहीं डाल सकते हैं। यहां पे स्पीकर ये बड़ा लम्हा फिक्रिया है, आपको चाहिए कि ये किसी जिम्मेदार और इनके जो स्टेक होल्डर्स हैं उनको बिठाकर उनसे मशवरा करें और ये देखें कि इनके साथ ये क्या ना हो। आपकी ये आप देखें, सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि रिसोर्स मोबिलाइजेशन ऑफ द गवर्नमेंट ऑफ पंजाब। आपने क्या रिसोर्सेज को मोबिलाइज करने के लिए किया है? जीरो। एक्सपेंडिचर प्लानिंग क्या है? आप नॉन डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर बढ़ा रहे हैं। अब ये परचेज जब करेंगे सेंटर्स पे करेंगे, इतना एम्प्लॉय कर लेंगे और उसका नतीजा ये निकलेगा आपका कि आपका जो है नॉन डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर वो बढ़ जाएगा। आप कोई थिंक टैंक बताएं कि आप अपनी गंदम एक्सपोर्ट कर सकते हैं ताकि जिम्मेदार को कोई रिलीफ दे सके। आगे आपकी ये कॉटन की फसल आ रही है, अगर कॉटन की फसल आप सही करेंगे तो कल को नहीं तो वो पटवारी कल्चर है, कल आप भेज देंगे जब हमारी फसल थोड़ी होगी कि इनसे ले लें आप। जिस तरह शुगर केन माफिया है ये वीट माफिया ही बन जाएगा। तो आपको बड़ा सोचना पड़ेगा कि इस वक्त अहम चीज है कि आप जिस तरह भी है आप जिम्मेदार का सोचें। जिम्मेदार 65% है, अगर जिम्मेदार खुशहाल होगा, आपकी पॉलिसी ये नहीं होनी चाहिए कि जिम्मेदार बकाओ किसान बकाओ कहना करें। इस वक्त आपने आज एक नया बम चलाया, ये एटम बम से भी खतरनाक है। ये एटम बम क्या है? ये डीजल की कीमतें बढ़ा दी हैं आपने, डीजल की है, ट्रांसपोर्ट भी बढ़ जाएगी, उसके किराए बढ़ जाएंगे, जीएसटी है। इस तरह मेरा तो ये गुजारिश है कि वजीर साहब को चाहिए कि ये इस वक्त इस पे ब्रेन स्टॉर्मिंग सेशन करें और ये देखें कि हमने एक एक दाना लेना है और इसके लिए आपको कोई नहीं फर्क पड़ता कि जी यहां पर कराची स्टील बन जाएगी, बन जाए। आप अपने जिम्मेदार को बचाएं, जिम्मेदार बचेगा तो आपका मुल्क खुशहाल और सरसब्ज होगा। अगर आप जिम्मेदार का ख्याल नहीं करेंगे तो यहां पर वही लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन वाली होगी कि जो आपने बावल नगर में देखा है ना, क्या कहते हैं ना, हर फरौन के लिए मूसा पैदा होता है। अब बड़ा लोग खुश हैं, उस वक्त तो किसी को एहसास नहीं था कि जब ये हमारे घरों पर चादर चार दीवारी का तकदस पमाल करते थे। जनाब स्पीकर, यहाँ कतलो गारत हो रही है, लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन ज्यादा खराब हो जाएगी। मैं आपको ये बड़ा मेरा विद फुल अथॉरिटी स्टेटमेंट दे रहा हूं कि ये जो लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन जब गंदम खुशा ये नहीं आ लेंगे
तो बहुत डरेगी, वो आग लगाएगा, खुदकुशियां करेगा, लोगों ने अपना काम चलाना है। मेरी गुजारिश है कि आपका हेल्थ सेक्टर तबाह हो चुका है, आपका जो है एग्रीकल्चर वो तबाह हो चुकी है, आपका लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन जो है तबाह हो चुकी है। पर्चा एक उस दिन मेरे पास अभी बंदे का टेलीफोन आया, डकैती हुई है और पर्चा 324 का दे दिया है, उसे उसके बंदे के पास पतंग पकड़ा गया है, उसको नौसी में चलान कर दिया है। यह जो पुलिस है ना, ये कल सदर जरदारी साहब ने फरमाया कि ये बाबू चलाते हैं, ये बिल्कुल ठीक है उन्होंने, क्योंकि ये गुजराती स्कीम बनाते हैं। मैंने खुद 3 साल बजट बनाया हुआ है, वो नॉन डेवलपमेंट आता है, आपके डेवलपमेंट आपने क्या करनी है, 1000 रुपए एलोकेशन रखते हैं, 5000 रुपए कर देते हैं। आपको पता है सेहत का क्या हाल है इस वक्त आपके मुल्क में, अनदर 10 to 15 ईयर्स हर सेकेंड आदमी को कैंसर होगा। आपके डायलिसिस मशीन नहीं है, आपके पास एक्सरे मशीन नहीं है, आपके पास डॉक्टर्स जो है वो दे डोंट सिट ऑन द प्रॉपर ऑपरेटिव बैठते हैं। आप किस तरफ जा रहे हैं, ये बड़ा अच्छा हमें लगता है इस हाउस में आ गए हैं। जनाब सिंह खुदा का खौफ कहें, आप इस मुल्क को बचाएं, सुबह को बचाएं, गरीब अवाम को, जिस मौसम में आपको ये नहीं पता है कि हमारी आबादी कितनी है। आपका ये आप देखेंगे, आप कुछ रोज कह रहे हैं कि जी आज हो गया, मुआशरे में कभी खरायत से गुर्बत खत्म नहीं होती, खरायत से हमेशा इंसाफ से खत्म होती है। आपके मुल्क में इस वक्त इंसाफ नाम की चीज कोई नहीं है, जब आपके मुल्क के जजेस खुद इंसाफ तलाश कर रहे हो तो हमें क्या मिलेगा, ये बड़ा दुख की बात होती है। फॉर्म 47 जनाब, ये हकीकत है, ये जो बैठे हैं ये अपने जोर पर नहीं, ये अल्लाह का इनको देन था, ये आग का दरिया बूर करके आ गए हैं। अगर ये उनके आरोज वगैरह ये ना पैरा देते ये भी था, फिर आपने शुरू कर दिया ये रिकाउंट शुरू कर दिया है। जनाब आपके पास 45 फॉर्म है, उस पर आपने क्या देखते हैं, हम अदालतों का इंसाफ देखते हैं, मगर जुल्म फिर जुल्म है, बढ़ता है तो मिट जाता है, खून फिर खून है, बहता है तो जम जाता है। कल आप देखें कितने जुल्म की बात थी, कल आप कितने जुल्म की बात थी, हमारे पार्लिमानी लीडर असलम इकबाल साहब की बेटे की शादी पे आपने पुलिस की 8 वैगनें भेज दी हैं। हम भी बच्चियों वाले हैं ना, खुदा रा खौफ करें कल आपकी बच्ची की बेरुखसती होनी है, तो आप अपने आप को उस पोजिशन पर रखें, क्या उसने ऐसा जुर्म कर दिया है, उसकी बेस में जमानत है, आप यहाँ पर कस्टोडियन बैठे हैं। आज आपने हमारे से अमेंडमेंट तो करा ली है कि जी हम जो चाहें जो हम कर सकते हैं स्पीकर, हमने भी कहा ठीक है कर लें क्योंकि यू आर मास्टर ऑफ द सेरेमनी, मगर मेरा आपसे दरख्वास्त है क्योंकि सब मेंबर्स ने बात करनी है, आप कस्टोडियन बने यहाँ पर, ना एडमिनिस्ट्रेटर ना बने, और इस वक्त सबसे ज्यादा जरूरत है आप किसान को बचाएं, लोगों को तिब्बी सहूलतें दें। वजीरे तालीम चले गए हैं, उसे मैंने बात की थी, सारे बच्चे अच्छे हैं, मगर दाने स्कूल की भी बात करते हैं, आपकी आप अपने बच्चों को सरकारी स्कूलों में लेकर जाएं, आपकी भी बेहतरी होगी, हमारी भी होगी। तो मैं आपका मशकूर हूं कि ये मेरी तजवीज ये है कि इसमें कोई नहीं है, और ये हमारा बड़ा ही क्या मायूसी है कि 65% लोग यहाँ जिम्मेदार बैठे हैं। राना इकबाल साहब भी तशरीफ फरमाए, ये मुझे सिर्फ उठ के ये कह दें तुमने ये गलत बात की है, मैं दोबारा बात नहीं करूंगा जिम्मेदार की। इनको चाहिए कि आज आपके पास वक्त है आप करें, कारोबारी आदमी कभी भी जिम्मेदार का नहीं सोचेगा। मैं एक छोटा सा जिम्मेदार हूँ, मुझे पता है क्या तकलीफ है, अब मेरी गंदम खड़ी है, मैं बेचने के पास नहीं हूँ, अगर मेरी गंदम बिक भी जाए तो बाकी क्या करेंगे। 2.5 लाख लोग एकड़ पर ठेका देकर आते हैं, उनको पूरा नहीं बढ़ता, कभी किसी जिम्मेदार ने आज तक सोचा है कि मेरी इसमें मेहनत क्या है, कभी नहीं सोचा। खुदा रहा ये सोचें, ये रौनकें जी तुम्हारे खेतों की रौनक से ही हम यहाँ आए हैं, अगर नहीं होगा तो इसका मुल्क का सूबे का, ये कराची स्टील कह रहे हैं, ये सूबा स्टील से भी आगे जा चुका है। अगर आप मरी में मीटिंग रखते हैं तो वहां पर सीपीओ 8-8 गाड़ियां लेके चले जाते हैं, चीफ सेक्रेटरी चले जाते हैं, सेक्रेटरी चले जाते हैं, तो अपने खर्चे अखरा करें। आप एयर एम्बुलेंस बड़ी अच्छी बात है ले लें, मगर आपके हॉस्पिटल में दवाई तो मिल नहीं रही है, आप एयर एम्बुलेंस क्या करेंगे, जो वहां पर मर रहे हैं जिनका ऑपरेशन नहीं हो रहा उसमें तो आप बात नहीं कर रहे हैं। तो मेरी गुजारिश है कि आप ग्राउंड रियलिटीज में आए, हकीकत में रहें, तो अल्लाह ताला हमारा हामी और नासिर हो। बहुत बहुत मेहरबान, बहुत शुक्रिया जनाब जी। मोहतरम जनाब तैमूर लाली साहब जी, बहुत मेहरबानी जनाब स्पीकर, मिनिस्टर साहब ने बात की सर, गमलिंग का डिबेट है, मैं उस पर बात करना जी। अंसारी साहब और रबेरा साहब आप प्लीज तशरीफ रखे ना सर, मैं उस पर बात करना चाहूंगा सर। इन्होंने बहुत अच्छी बात की
कि जिस तरीके से हमारे पास पहले भी गंदम अवेलेबल है, लेकिन इस टाइम जो गंदम का सीजन चल रहा है, जिस तरीके से आ रहा है सर, काश्तकार जो है उसके लिए हमें कुछ पॉलिसीज आपकी चेंज करनी पड़ेंगी अपनी गवर्नमेंट की। जिस तरीके से गंदम का हाल हो रहा है, क्योंकि लास्ट टाइम भी यही रेट था, जनाब स्पीकर मेरा ख्याल है आप भी एक जिम्मेदारा बैकग्राउंड से ताल्लुक रखते हैं, इस असेंबली में हाउस में बैठे हुए तकरीबन 65-70% लोग जो है वो जिम्मेदारा बैकग्राउंड से जो है ताल्लुक रखते हैं। पिछले साल की जो खाद की कीमत है, जो डीजल की कीमत है, अगर उसको कंपेयर किया जाए और गंदम के रेट को कंपेयर किया जाए तो तब भी सेम है, और इस साल में किस हद तक, किस परसेंट तक उसका रेट बढ़ गया और हमने वो पिछला रेट जो है वो बनाया है। अगर उसमें भी अगर गवर्नमेंट जो है वो गंदम ठीक तरीके से परचेज नहीं करेगी तो 6-8 महीने की जो किसान की फसल है, जिसके ऊपर उसका अगले 6 महीने की जो उसकी फसल के अखराजात हैं वो भी इसी पे मुनसर करते हैं, उसका अपना 6 महीने के जो घरेलू अखराजात हैं वो भी उसी पे मुनसर करते हैं। अगर वो नहीं खरीदा जाएगा, एक मोनोपली बन जाएगी मिडिल मैन की, तो मिडिल मैन स्ट्रांग होगा और मिडिल मैन की हमेशा से मोनोपली है कि जब भी गवर्नमेंट की कोई इस तरह की स्ट्रांग पॉलिसी आ जाती है जो जिम्मेदार और गवर्नमेंट के दरमियान में एक गैप पैदा करती है, तो उसमें मिडिल मैन प्रॉफिट ले जाता है। 6 महीने की जो फसल आपने तैयार की हुई है, जिसने 6 महीने पे जहां पे जिसने जिम्मेदार ने जो उसके ऊपर मेहनत की हुई है, उसके बजाय वो चंद महीने होल्ड करके एक मिडल मैन उसमें से कमा जाते हैं, वाले कमा जाते हैं, बाकी कमा जाते हैं। सर इसमें मेरा ख्याल है हमें इस पॉलिसी में मिनिस्टर साहब बैठे हैं, इसको हमें मिडल मैन को बीच में से हमें निकालना होगा और जिम्मेदार के साथ जो डायरेक्ट इंटरेक्शन करनी होगी। इसी तरीकेकार से जैसे किन्नू का हुआ है सर, किन्नू का आपका एक्सपोर्ट बंद हुई, आपको अफगानिस्तान का बॉर्डर खोलना चाहिए, किन्नू की वहां से हमारे पास कुछ सेब या कोई चीज थोड़े बहुत फल आते थे, हमने उसके ऊपर टैक्स लगाया, उन्होंने किन्नू पर टैक्स लगा दिया। यहां पे कहीं सरगोधा के हमारे जिम्मेदार भाई बैठे होंगे, उसके टैक्स लगाने की वजह से हमारी चीजें वहां पे ज्यादा जाती थी, वो ऑलमोस्ट जो टैक्स का बर्डन था वो जिम्मेदारों पे पड़ गया, क्योंकि जो फैक्ट्री वाला एक्सपोर्ट करता है या किन्नू देता है उसमें उसी टैक्स की जो मार्जिन वो अदा करता था उधर से रेट कवर कर दिया। और इस टाइम 50% 60% जो किन्नू के बागात हैं, जो बड़े बागात हैं, जो 5 से 7 साल 8 साल में तैयार होते हैं, लोगों ने उखाड़ दिए। अब वही कंडीशन गंदम के साथ होने वाली है, अगर गंदम काश्त होना खत्म होगी और जिम्मेदारों ने कोई अल्टरनेट इसका सोल्यूशन ढूंढ लिया, तो मेरा ख्याल है किन्नू खाए बगैर तो फिर भी गुजारा हो चुका है सर। रोटी खाए बगैर एक आम गरीब है, अमीर है, उसने जो गंदम की एक रोटी है वो दो वक्त की वो जरूर खानी है। हमें सर उसके लिए लाडी से अपॉइंट अप करें प्लीज, हमें सर उसके लिए थोड़ी सी अपनी पॉलिसीज नरम करनी चाहिए। हमें गंदम को अगर हम उसका रेट नहीं बढ़ा सकते, कम से कम पिछले साल के जो गवर्नमेंट का जो डीजल की जो खाद की रेट है, जो खाद है वो हमें यहाँ पे सर किसी तरीके कार से भी, हमें जो कंट्रोल रेट है, जो लिस्टेड रेट है गवर्नमेंट की तरफ से, वो हमें नहीं मिला। खादें हमेशा से जो है वो ब्लैक करके डबल कीमतों पे खरीदी जा रही थी, डीजल खरीदा जा रहा था, उसको कंपैरिजन करते हुए अगर हम गंदम का रेट बढ़ा नहीं सकते तो कम से कम ये हमें जरूर इंश्योर करना चाहिए कि जो 3900 हमारे गंदम का रेट है वो तो कम से कम किसान को जो है वो 3900 रेट तो मिले सर। कम से कम किसान अपना आगे आने वाली जो फसल है उसको काश्त कर सके, अपने आने वाली जो फसल उसको काश्त कर सके और अपने बच्चों को दो वक्त की रोटी खिला सके। अगर अगर ये सर गंदम मार खाती है तो फिर मेरा ख्याल है हम उस किसान से, उस गरीब से, छोटे किसान से वो दो रख की जो रोटी वो अपने लोगों को खिला रहे हैं, मेरा ख्याल है वो हक भी हम छीने जा रहे हैं। इसलिए खुदा रहा हमें कुछ ना कुछ किसान को बल देना होगा। अगर किसान खुशहाल होगा जी, पॉइंट आ गया है, बड़ा वैलिड पॉइंट है आपका जी। लीडर ऑफ द अपोजिशन मोहतरम जनाब मलिक अहमद खान बच्चे साहब। जनाब स्पीकर, मैं ऑनरेबल हमारे मिनिस्टर साहब की मैं बातें सुन रहा था, क्योंकि हम ग्राउंड पे ग्रास रूट लेवल पे रहने वाले लोग हैं, जो कुछ बातों से इत्तेफाक नहीं भी है मुझे। जनाब स्पीकर, जब पाकिस्तान बना था तो उस वक्त जीडीपी में हम 51% हमारा हिस्सा था एग्रीकल्चर का, और 1987 में वो आ गया 41% पे, और इस वक्त जनाब स्पीकर वो है 18% पे एग्रीकल्चर का। अब एग्रीकल्चर में जो भी फसलात आती है उसमें मेन क्रॉप जो है जनाब, अब मैं इसको कैश क्रॉप तो नहीं कह सकता, लेकिन मेन क्रॉप, क्योंकि हर पंजाब या पाकिस्तान या दुनिया के हर बंदे की जरूरत गंदम के साथ वाबस्त है जनाब। इसमें सबसे पहले तो मैं ऑनरेबल अपने मिनिस्टर साहब की ये करेक्शन करूंगा कि इन्होंने टारगेट सेट किया हुआ है ऑलरेडी,
90 मन आई थिंक 36-37 बोरी बनती है जो 100 किलोग्राम की होती है, 90 मन इस वक्त बारदाना मिल रहा है एक काश्तकार को। कंपैरेटिवली अगर आप जाएं पिछले अप्रैल मई में जब हम तो भागे हुए थे, दौड़े हुए थे, लेकिन हमारी फसलात मेरी अपनी तकरीबन गंदम जितनी थी उस वक्त के असिस्टेंट कमिश्नर साहब और उस वक्त के एडीसीआर साहब ने मेरी गंदम मेरे गोदामों से उठा ली और मैंने उनको इतनी रिक्वेस्ट की कि जो मेरे काम करने वाली लेबर है उनकी गंदम छोड़ दें और मेरे से लिस्ट ले लें कि जो घर में खाने वाली है, वैसे भी जिम्मेदार किसान जनाब गंदम बेच नहीं सकता, तो वो छोड़ दें और बाकी ले जाएं। लेकिन वो सारी की सारी ले गई और मैंने अगस्त में गंदम खरीद की थी, सारी गंदम उठा के ले गई। उन्होंने हमारे गोदामों के ताले तोड़े, सारा कुछ किया। अब जब हम 51% से 18% तक पर आ गए जनाब, एग्रीकल्चर हमारा जो सूबा है वो एग्रीकल्चर सूबा है, तो उसमें क्या चीज है सर, उसमें यही है कि ग्राउंड पे कुछ और होता है, इम्प्लीमेंटेशन होती नहीं है। तो मैं मिनिस्टर साहब का कसूर नहीं ये कह रहा कि पहले भी रह चुके हैं मिनिस्टर फूड रह चुके हैं, उस वक्त भी हम अपोजिशन में थे। तो जब आप एक सेंटर पे हेलीकॉप्टर पे जाएंगे और डायरेक्ट पटवारी लाइन में बैठेंगे और सबसे पहले जो मुतलका मौजे का पटवारी होगा वो पटवारी अपने रिश्तेदारों को बारदाना देगा और बारदाना जब एक आड़ती किसी जिम्मेदार के नाम पे निकलवाएगा तो डेफिनेटली जिम्मेदार को या काश्तकार को, मैं जिम्मेदार तो वैसे ही लफ्ज कह रहा हूं, अब तो काश्तकार ही हम रह गए, तो उसको मिलेगा तकरीबन अपनी आमदन का 70% 30% वहां पे चला जाता है। सर जब ये 3900 रुपीज पर 40 किलोग्राम ये हुआ है तो उस वक्त आप इनपुट्स की कीमत देखें जनाब, 8000 रुपए का था डीएपी और 4000 रुपए का डीएपी 8 का और यूरिया 4000 रुपए का था, नाइट्रोफास आई थिंक 5000 रुपए की थी, ये मेरे ऑनरेबल मिस्टर साहब को नहीं पता होगा इन चीजों का क्योंकि हमें तो पता है, हम तो फैक्ट्री हैं। आज भी वही 3900 है पेट्रोल, उस वक्त डीजल, सॉरी डीजल तो डायरेक्ट इफेक्ट होती है एग्रीकल्चर डीजल से, उस वक्त डीजल का रेट था 190 रुपया, आज डीजल का रेट देख ले, रात को फिर उन्होंने 8 रुपया डीजल बढ़ा दिया और उसके बाद कैरेज थी, ये करेक्शन कर लें, मेरी बात सुनना गवारा नहीं कर रहे मेरे ऑनरेबल मिनिस्टर साहब, लेकिन मैं आपके तवस्सुर से पहुंचाता रहूंगा। सर बात ये है कि आप ये देखें, ये जुल्म देखें कि पिछली दफा जो कैरेज था वो 60 रुपए था, अब 30 रुपए कर दिया, यानी पिछली दफा जब 190 से 200 रुपए आपका डीजल रेट था पर लीटर, उस वक्त 60 रुपए था आपका कैरेज रेट, अब 30 रुपए कर दिए। और सर जिस तरह मिनिस्टर साहब फरमा रहे थे कि ये एक र्यूमर है, ये र्यूमर नहीं है, मैं आज चैलेंज करता हूं कि 2800 रुपए से 3200 रुपए तक इस वक्त 40 किलोग्राम पंजाब में सर गंदम जा रही है। मैं सर आपको एक बात बताऊं, सर एक जगह पे गंदम आ चुकी है, ये भी मैं करेक्शन कर दूं, जो हमारा पोठुहार का एरिया है ना सर, वहां भी 10-15 दिन गंदम पहले आती है और फिर जो हमारा एरिया है इसका जनूबी पंजाब का, तो जहां पे पानी कम होता है गंदम जल्दी तैयार हो जाती है, वहां पे एक दिन बारिश हो तो 2 दिन बाद हार्वेस्टिंग हो जाती है, उसमें कोई ऐसा नहीं होता, कोई लंबा प्रोसीजर नहीं है। सर बात ये नहीं है कि हम अपोजिशन में हैं और हम हर बात कोई गलत कहना शुरू कर दें, बात है हकीकत की, प्रायोरिटी नहीं है सर, इनकी प्रायोरिटी है ही नहीं एग्रीकल्चर। देखें जब 51% से आप 18% आ जाए एग्रीकल्चर पे, जिसमें आपकी 81 से आपका
आप इस गवर्नमेंट में आप किसी न किसी तरीके से आ रहे हैं। मैं 81 इसलिए कह रहा हूं कि जनरल गुलाम जिलानी उस वक्त गवर्नर पंजाब थे और नवाज शरीफ साहब उस वक्त फर्स्ट मिनिस्टर थे। ये उस वक्त से शुरू है। अब 81 से आप देख रहे हैं आज ही सदी गुजर गई है जनाब। आज ही सदी में कोई दो साल, तीन साल, साढ़े तीन साल हमारे आए, कोई किसी और के आगे, लेकिन थ्रू आउट मुस्लिम लीग नून बिलखसूस पंजाब में ये डोमिनेट करते रहे और इनके पास एब्सोल्यूट मेजोरिटी रही है। सर इनके पास कोई एक्सक्यूज नहीं है, मेरे मिनिस्टर मौसूफ जो एक्सक्यूज है, इनके पास कोई एक्सक्यूज ही नहीं है। इन्होंने बाकायदा तौर पे एग्रीकल्चर को तबाह किया और एग्रीकल्चर को तबाह किया पंजाब को। और इसमें अगली बात मैं इनकी खिदमत में अर्ज करूंगा कि ये जो कह रहे हैं जनाब के हमारी कैबिनेट फैसला करेगी, देखिए बात यह है कि गंदम की प्राइस की सपोर्टिंग प्राइस जो होती है उसका बेहतरीन टाइम जो होता है वो होता है नवंबर, अक्टूबर नवंबर में। अब सर होना क्या है, इन्होंने सपोर्ट प्राइस अनाउंस नहीं की उस वक्त, वो भी इनकी गवर्नमेंट थी, सो कॉल्ड गवर्नमेंट मैं उसको कहूंगा, एक टेक ओवर करके सारी मशीनरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स के पीछे, उनके रिप्रेजेंटेटिव के पीछे, उनके स्टेक होल्डर्स के पीछे, उनके लीडर्स के पीछे सारी मशीनरी लगी हुई थी। कोई और गवर्नमेंट का ध्यान ही नहीं था, कुछ और काम कर रहे, जिसका नतीजा आज निकल रहा है। मैं मेरा जनाब ये रिकॉर्ड कर रहे ये बात आज की, मैं मुकद्दस हाउस में ये सबको ये बता रहा हूं कि अक्टूबर नवंबर में गंदम का बहरान आ जाएगा। क्यों आएगा जनाब? जो इन्होंने नई पॉलिसी पहली दफा दी है फ्लोर मिल्स वाली, अब ये फ्लोर मिल्स को मजबूर कर रहे हैं कि आप गंदम खरीदें। अब जनाब मुझे पता है कि जब फ्लोर मिल के पास किसान जाता है तो वो जो उसका जिस तरह ये अपना फरमा रहे हैं कि इस वक्त गंदम में नमी है, तो नमी चेक करने का लेवल उनका, अगर महकमा फूड 10-12% नमी पे आता है तो फ्लोर मिल उस वक्त 22% पे होती है। और जब उधर ये फ्लोर मिल के पास किसान जाएगा तो वो तो जनाब जो बचा कुचा होगा वो भी उसका बर्बाद हो जाएगा। और दूसरी बात, जो जेन्युइन फ्लोर मिल्स के काम करने वाले लोग होंगे वो गंदम कभी नहीं खरीद सकते। फ्लोर मिल कभी भी गंदम इस मौसम में नहीं खरीदती जनाब, वो क्यों खरीदे? हाँ एक बात है, स्टॉकिस्ट खरीदेंगे, वो जरूर खरीदेंगे और फ्लोर मिल के गोदाम इस्तेमाल करेंगे और वो खरीदेंगे 2800-2500 से लेके 3000 रुपए मन। सर जब आप एक किसान को देंगे 90 मन का बार दाना तो वो बकाया गंदम का क्या करेगा, किधर लेके जाएगा? देखिए ये पॉलिसी सेट हो चुकी है, मेरे मिनिस्टर साहब यहां पे जो या इनके इलम में नहीं है तो ये आपने या आपने महकमे को बचा रहे हैं या अपनी गवर्नमेंट को बचा रहे हैं। मैं तो यही कह सकता हूं बदकिस्मती है इसमें कि आप कम हमें बात तो सीधी बता दें, 90 मन से ज्यादा, मैं आज ये बता रहा हूं कि 90 मन से ज्यादा एक बंदे की गंदम नहीं खरीदी जाएगी। और गंदम जो है वो अक्टूबर नवंबर में शॉर्ट हो जाएगी, चूंकि इन्होंने तो अभी 14,000 रुपए की बोरी मंगवाई है, 14,000 रुपए की बोरी है जो ये मंगवा रहे हैं, जो पिछली गवर्नमेंट वो नकवी गवर्नमेंट का, मैं तो एक ही तसलसल आफ्टर 9 अप्रैल के बाद मैं सारा एक ही तसलसल समझता हूँ जनाब, कि एक ही तसलसल से ये गवर्नमेंट आ रही है, इनके फैसिलिटेटर से वो, तो उन्होंने जो पॉलिसी बनाई है उन्होंने वही पॉलिसी फॉलो कर ली है। जो 3900 रुपया 3900 पर 40 किलोग्राम प्लस 60 रुपीज जो कैरेज रेट थे वो तो हमारी गवर्नमेंट ने बनाए थे, हमारी गवर्नमेंट के थे, इनके नहीं थे। अब आगे जो आ रहा है जी फ्लोर मिल पे, ये फ्लोर मिल वालों ने नहीं खरीदनी, गंदम स्टॉकर्स खरीद लेगा, गंदम चली जाएगी और नवंबर में हम दोबारा बैठे होंगे कि हमारे साथ होता क्या है। देखिए सर बात ये है कि इसमें ये मिनिस्टर साहब कह रहे थे कि हमारे पास 93 है प्रोक्योरमेंट सेंटर्स हैं, वहां पे पटवारी बैठे हैं, मुझे भी पता है पटवारियों का एक फेक उधर बन रहे हैं, आपके बारदाने फेक बन रहे हैं।
सर एक जिम्मेदार एक एग्रीकल्चरिस्ट किसान इनके जो इतनी कॉम्प्लिकेशंस हैं, आपका भी वही बैकग्राउंड है, मेरा भी वही बैकग्राउंड है, और मुझे बड़ा अफसोस से ये कहना पड़ रहा है कि ये जो चेयर्स खाली पड़ी हैं और हमने बिल पास करवाने थे जिनके साथ हमारी राज का कोई ताल्लुक नहीं था, हमारे सूबे का कोई ताल्लुक नहीं था, बिल के लिए हम सारे थे, अब सारी उधर से टेरी बेंचेस से हमारी चेयर्स खाली पड़ी हैं और उसमें से मोस्टली एग्रीकल्चरिस्ट अपने हकूक के लिए जब तक नहीं बोलेंगे। देखिए सर, मैं आपको एक चीज अर्ज करूं कि 1997 में जिम्मेदार पे जब जुल्म शुरू हुआ था उस वक्त भी गवर्नमेंट थी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की, इन्होंने ड्यूल टैक्सेशन की थी। दुनिया में कहीं चले जाए, किसी शोबे में चले जाए, तो दुनिया में दोहरा टैक्स नहीं है। वेल्थ टैक्स हम देते थे, आबियाना हम देते थे और मालिया हम देते थे, और एग्रीकल्चर टैक्स हमारे ऊपर लगा जो कि हमने चैलेंज किया और फिर उस पर कुछ अर्सा वो खत्म हो गया और अब हम चार किस्म के एग्रीकल्चर टैक्स दे रहे हैं जनाब। देखिए बात यह कि आप जब तक इदारों को अपने मातहत नहीं करेंगे उस वक्त तक इसी तरह होता रहेगा कि पढ़ी पढ़ाई लिखी लिखाई, जिस तरह बजट मिला और ये एक पॉलिसी मिल गई है।